इस कीड़े को खाने से बगुले भी डरते हैं, क्योंकि कोई भी पक्षी अपने मुंह में कोयला डालकर अपने मुंह को जलाना नहीं चाहेगा। ये कीड़ा खास इसीलिए है क्योंकि ये अपने पीछे की तोप से 100 डिग्री सेल्सियस वाले केमिकल को छोड़ता है। इसका नाम बॉम्बार्डियर बीटल है। ये बीटल गर्मी और नमी वाली जगहों पर पाया जाता है, लेकिन जब इस पर कोई खतरा आता है या फिर कोई दूसरा शिकारी कीड़ा इसका शिकार करने के लिए आता है, तो ये अपने बॉडी के अंदर मौजूद हाइड्रोक्विनोन और हाइड्रोजन पेरोक्साइड को मिक्स करके धमाके के साथ अपने पीछे की तोप से पिचकारी मारता है, जिसका तापमान 100 डिग्री सेल्सियस होता है। इसलिए इसको पक्षी भी खाने से डरते हैं। और अगर ये इंसानी चमड़ी पर गिर जाए तो उसका हाल कुछ ऐसा होगा, इसलिए आप इससे दूर ही रहना। अगर ये बात आपको पता थी तो कमेंट कीजिए। ऐसे और फैक्ट जानने के लिए A4 फैक्ट को सब्सक्राइब कीजिए।